हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मैरीडॉग इन्फोटेक में। फ्रेंड्स, आज हमारे पास है हिमालय कंपनी की QD टैबलेट। फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस टैबलेट के बारे में सारी जानकारी दूंगा। क्या इसके यूजेस हैं, क्या इसका मार्केट प्राइस है एंड क्या इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं या फिर जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं, जिससे आपको हमारे नए वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। दूसरी ज़रूरी बात दोस्तों, अगर आप मेडिसिन की पूरी जानकारी चाहते हैं तो आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा, जिससे आपको मेडिसिन की पूरी जानकारी अच्छे से हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर राहुल यादव आज आपके लिए लेकर आया हूँ हिमालय कंपनी की बहुत ही अच्छी मेडिसिन। इसका नाम है QD टैबलेट। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में हेल्प करती है। इम्यूनिटी को बूस्ट करती है दोस्तों। साथ ही ये क्या करती है, हम लोगों को जो फ्लू की प्रॉब्लम हो जाती है, कोल्ड हो जाता है, कफ हो जाता है, या फिर आपका जो है नाक बंद हो जाती है, नेज़ल कंजेशन हो जाता है, ऐसी कंडीशन में बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों इस टैबलेट का। अगर आप ये टैबलेट लेते हैं तो आपको ये फ्लू जैसी प्रॉब्लम नहीं होगी, साथ ही आपकी इम्यूनिटी भी बूस्टअप होगी। फ्रेंड्स, ये मेडिसिन आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। देखिए, हिमालय कंपनी की है, बहुत ही जानी मानी कंपनी है दोस्तों आयुर्वेदिक मेडिसिन के लिए। ये टैबलेट आपको किसी मेडिकल स्टोर पे काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। मैं इसका MRP बता देता हूँ दोस्तों। इसकी MRP है 30 रुपीज़ में आपको ये 8 टैबलेट का पैकेट मिलेगा दोस्तों। 30 रुपीज़ में 8 टैबलेट मिलेंगे आपको। देखिए दोस्तों, ये तो इसका इंट्रो हो गया। अब मैं आपको इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स बता देता हूँ, किन किन जड़ी बूटियों से मिलकर ये टैबलेट बनी है। सबसे पहले तुलसी, साइंटिफिक नेम ऑसिमम सैंक्टम। सेकंड, लोद्र, साइंटिफिक नेम सिप्लोकस रेसिमोसा। थर्ड, शंट, प्रोसोपिस ग्रैंडुलोसा। फोर्थ, यष्टि मधु, ग्लैसिरीजा, ग्लैब्रा। तो दोस्तों, ये जो है 4 जड़ी बूटियों से मिलकर बनी है ये टैबलेट। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। चलो, बहुत ही अच्छे इंग्रेडिएंट्स हैं। तुलसी, लोत्र, शंट एंड यष्टि मधु, बहुत ही अच्छे इसके इंग्रेडिएंट्स हैं दोस्तों। अब मैं आपको इसके कुछ यूज़ बता देता हूँ, कहाँ कहाँ पे आप इस टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या इस टैबलेट के बेनिफिट्स हैं। सबसे पहले दोस्तों, QD टैबलेट बूस्ट अप इम्यूनिटी। ये टैबलेट हमारी जो इम्यूनिटी है उसको बूस्ट करती है, उसको अच्छा करती है। अगर हमारी इम्यूनिटी बूस्टअप हो जाती तो हम लोगों को कोई भी डिजीज़, कोई भी बीमारी नहीं होती। रिलीज फ्रॉम ऑनसेट ऑफ कोल्ड एंड कफ। ये क्या करती है, हम लोगों को शुरुआती जो कोल्ड होता है, कफ होता है, फ्लू होता है, उससे आराम देती है। अगर आप ये टैबलेट लेते हैं तो आपको कोल्ड, कफ और फ्लू नहीं होता है दोस्तों। रिलीज फ्रॉम नेज़ल कंजेशन। अगर आपको नेज़ल कंजेशन है, यानी कि आपकी नाक बंद है ज़ुकाम की वजह से, तो उस कंडीशन में भी बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों टैबलेट। ट्रीट्स और प्रिवेंट RTI इन चेंजिंग एनवायरनमेंट
फैक्टर। RTI यानी कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को भी ये ट्रीट करता है दोस्तों, उसको भी प्रिवेंट करता है। जैसे कि खांसी हो गई, इन्फेक्शन हो गया, आपको चेस्ट कंजेशन हो रहा है, ऐसी कंडीशन में बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों ये। जैसे मौसम चेंज होता है तो उस कंडीशन में आपको कफ हो जाता है, बलगम हो जाती है, अगर आप ये टैबलेट लेते हैं दोस्तों तो आपको RTI की प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों। ये तो इसके कुछ यूजेस हो गए। अब मैं आपको इसका डोज बता देता हूँ, क्या इसका डोज है, आपको ये टैबलेट लेनी कैसे है। दोस्तों ये टैबलेट आपको 1 से 2 टैबलेट दिन में 2 बार लेनी है। 2 टैबलेट सुबह एंड 2 टैबलेट शाम खाना खाने के बाद, या फिर आप जब भी आपको ज़रूरत लगे तो आप 2 टैबलेट ले सकते हैं, लेकिन आपको एक दिन में 8 से ज़्यादा टैबलेट नहीं लेनी है दोस्तों। अगर आप एक दिन में 8 से ज़्यादा टैबलेट लेते हैं तो आपको प्रॉब्लम होगी, साइड इफ़ेक्ट होने लगेंगे दोस्तों इस टैबलेट के। दोस्तों ये तो इसके डोजेस हो गए। अब मैं आपको इसका कॉन्ट्रा इंडिकेशंस बता देता हूँ, क्या इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं, कब कब आपको ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी है दोस्तों। जैसे कि अगर आपको इसके किसी भी कंटेंट से एलर्जी है, जैसे कि तुलसी, लोत्र, शंठ या यष्टिमधि, इनमें से किसी भी कंटेंट से आपको कोई भी एलर्जी है तो आपको ये टैबलेट बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है दोस्तों। देन अगर आपने अल्कोहल इंटेक कर रखा है तो भी आपको ये टैबलेट बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है दोस्तों, आपको नुकसान हो सकता है। साथ ही अगर आप एक प्रेग्नेंट लेडी हैं या फिर आप अपने छोटे बच्चे को दूध पिला रही हैं तो भी आपको ये टैबलेट नहीं लेनी है। साथ ही 12 साल की कम उम्र से वाले बच्चों को ये टैबलेट नहीं देनी है। 12 साल के कम उम्र के बच्चों को ये टैबलेट नहीं देनी है दोस्तों। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको इस टैबलेट के बारे में सारी जानकारी दे दी है, क्या इसके यूजेस हैं, क्या इसका मार्केट प्राइस है एंड क्या इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं, क्या इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। बट फिर भी मैं आपको यही कहूँगा, आप कोई भी मेडिसिन यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, जिससे हमारा ये वीडियो और लोगों तक आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।